एक घने जंगल में मीना नाम की नन्ही चिड़िया रहती थी। वह बहुत प्यारी थी, लेकिन उड़ने से डरती थी। उसे लगता था कि वह ऊंचा नहीं उड़ पाएगी। पास ही चिंटू नाम की गिलहरी रहती थी, जो हमेशा उसे हिम्मत देती थी। एक दिन जंगल में आग लग गई। सभी जानवर घबरा गए। मीना का घोंसला पेड़ पर था और उसके छोटे बच्चे अंदर थे। वह रोने लगी क्योंकि उसे डर लग रहा था। चिंटू ने कहा, डर मत, तुम बहादुर हो। यह सुनकर मीना ने हिम्मत जुटाई। वह तेजी से उठकर गई और अपने बच्चों को एक एक करके सुरक्षित जगह पर ले आई।